फैक्ट नंबर 1, 2017 में एडिडास ने रिसाइकल कर समुद्री प्लास्टिक से बने 1 मिलियन से अधिक जोड़े जूते बेचे थे, जिसमें हर जोड़ी जूते को बनाने में 11 प्लास्टिक की बोतलें लगी थी। फैक्ट नंबर 2, ले हिलियर एक तालाब है जो ऑस्ट्रेलिया में है। इस तालाब के अंदर गुलाबी पानी देखने को मिलता है। फैक्ट नंबर 3, काला गुलाब बहुत ही दुर्लभ फूल है। ये सिर्फ तुर्की के हपेटी जिले में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। फैक्ट नंबर 4, क्या आप जानते हैं स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय पशु यूनिकॉर्न है, जो असल में इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है, लेकिन वैज्ञानिकों का मानना है कि आज से 26,000 साल पहले यूनिकॉर्न यहाँ पे थे। फैक्ट नंबर 5, माइक्रोस्कोप से नमक के टुकड़ों को देखने पर कुछ ऐसे दिखाई देते हैं जैसे बर्फ के टुकड़े हो।